अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप। मुझे उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश होंगे। चलें जी, आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन चीज़ मैक्रोनी। आपके साथ उसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। इसमें जो जो इंग्रेडिएंट चाहिए उसमें हमें चाहिए एक बड़ी शिमला मिर्च। इसके अलावा हमें 2 से 3 कैरेट चाहिए। आप इसमें फ़्रेश कैरेट या फिर फ्रोज़न कैरेट कोई भी यूज़ कर सकते हैं। एक हमें छोटा बंद गोभी का फूल चाहिए। वेजिटेबल को अच्छी तरह हमने वॉश करके इसको पील ऑफ कर लेना है। उसके बाद इसको क्यूब शेप में कटिंग कर लेना है। उसके बाद हमें स्पाइसेस में जो जो चीज़ें चाहिए उसमें हमने अपने अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर लेना है। इसके अलावा हमें चाहिए सुरख मिर्चें, 1 टीस्पून हमें हल्दी चाहिए, 1 टेबलस्पून हमें ब्लैक पेपर चाहिए। इसमें आप स्पाइसेस अपनी मर्जी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा हमें 3 एग्स चाहिए। चलें जी, अब हम इसके मेथड की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमने पानी को बॉयल होने के लिए रख देना है। इसके बॉयल होने के बाद हम इसमें मैक्रोनी ऐड करेंगे। I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. इसके साथ ही हम इसमें 1 टेबलस्पून सॉल्ट और थोड़ा सा ऑयल शामिल करेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। इसमें जितनी भी वेजिटेबल ऐड करेंगे हम वो कटिंग कर लेंगे। Every night I'm haunted by the thought of you. चलें जी, मैंने वेजिटेबल को कटिंग कर लिया है। If you need my loving, call me and I'll step on through. And we can talk all night long. चलें जी, मैक्रोनी बॉयल हो चुकी है। आप इसमें से एक मैक्रोनी निकाल के उसको स्पून की मदद से या फिर किसी भी नाइफ़ की मदद से चेक कर लें। हमने मैक्रोनी को 90% तक कुक करना है, ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना। If you want this loving, then call me and I'll drive to you. And we can चलें जी, अब मैं इसको स्ट्रेन कर लेती हूँ। touch all night long. Just call me and I'll come through. स्ट्रेन करने के बाद आपने इसको ठंडे पानी से अच्छी तरह वॉश करना है। एक दफ़ा स्पून की मदद से हिला दें ताकि ये आपस में बिल्कुल भी ना जुड़े। इसके बाद हम इसमें 2 से 3 स्पून ऑयल ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इस टिप्स की वजह से ऐसा होता है मैक्रोनी आपस में नहीं जुड़ती बल्कि अलग-अलग रहती है। मैंने स्पाइसेस में ग्रीन चिलीज भी ऐड की हैं। अगर आप चाहें इसमें से कोई भी स्पाइसेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अनियन पेस्ट रेडी कर दिया है। इसके साथ ही मैंने टमाटो पेस्ट और जिंजर गार्लिक पेस्ट भी रेडी कर दिया है। इसके अलावा हम इसकी ग्रेवी को फ्लेवरफुल करने के लिए इसमें केचप और मायोनीज भी ऐड करेंगे। सॉसेज में हमारे पास है विनीगर, सोया सॉस, इसके अलावा चिली सॉस है। चलिए जी, अब हम इसके मेथड की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमने 3 एग ले लेने हैं, उसको अच्छी तरह फेंट लेना है। इसको फेंट लेने के बाद हम पैन में 1/4 कप ऑयल ऐड करेंगे। इसको गर्म होने के बाद हम इसमें एग्स शामिल कर देंगे। आप यहाँ पे चाहें तो एग्स को फ्राई करके ऐड कर सकते हैं या फिर बॉईल करके, इट्स ऑल अप टू यू। चलिए जी, अब हम एग को फ्राई कर लेते हैं। हम इसकी ग्रेवी की तरफ चलते हैं। उसी पैन में हमने अनियन पेस्ट शामिल कर देना है। इसको हमने लो फ्लेम पे कुक करना है। तो हम लो फ्लेम पे तब तक कुक करेंगे जब तक इसका कलर लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। हम इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अगेन हम इसको लो फ्लेम पे कुक करेंगे। उसके बाद हम इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग स्पाइसेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
हम इसमें वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे और इसको अगेन लो फ्लेम पे कुक करेंगे। याद रहे हमने वेजिटेबल को ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना। उसके बाद हम इसमें चिकन स्टॉक ऐड करेंगे और इसको अगेन लो फ्लेम पे कुक होने के लिए रखेंगे। मैंने चिकन ब्रेस्ट पीस ले लिए थे, उसको क्यूब शेप में कटिंग करके नमक लगा के बॉईल कर लिया था। अब हम इसमें वो ऐड कर देंगे। हम इसमें थोड़ा सा वाटर ऐड करेंगे और इसको कवर करके रख देंगे ताकि चिकन भी हमारा कम्प्लीटली टेंडर हो जाए। अब हम इसमें बॉइल्ड मैक्रोनीज ऐड कर देंगे, इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें सॉसेस ऐड करेंगे। मैंने इसमें 2 स्पून वाइट विनेगर ऐड किया है। उसके बाद हम इसमें सोया सॉस और चिली सॉस भी ऐड कर देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग सॉसेस की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें फ्राइड एग्स ऐड कर देंगे और इसको अगेन मिक्स कर देंगे। नेक्स्ट हम इसमें मायोनीज ऐड करेंगे। हम इसमें टमाटो केचप ऐड करेंगे। यहाँ आप चाहें तो किसी भी किस्म की सॉस, चिली गार्लिक सॉस या फिर सॉस कोई भी यूज़ कर सकते हैं। आप केचप या मायोनीज़ की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नेक्स्ट हम इसमें चेडर चीज़ और मोज़रेला चीज़ ऐड करेंगे। यहाँ आप चाहें तो इनको शटर भी कर सकते हैं, नहीं तो इनके क्यूब शेप में कटिंग करके इसमें ऐड कर दें। चीज़ ऐड कर देने के बाद हम इसको लो फ्लेम पे अगेन 15 मिनट्स के लिए कुक करेंगे ताकि इसमें जितनी भी चेडर और मोज़रेला चीज़ ऐड की है वो अच्छी तरह मेल्ट हो जाए। अब हम इसमें लास्ट पे 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर देंगे, जो इसके टेस्ट को मज़ीद इन्हेंस कर देगा। चलिए जी, मज़ेदार से चिकन चीज़ी मैक्रोनी बन के रेडी है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। आप ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, मेरे साथ कमेंट सेक्शन में इसके फीडबैक लाजमी शेयर कीजिएगा। चलें जी, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश होंगे। चलें जी, आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन पिज़्ज़ा। आपके साथ उसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। ये घर पे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है, आप इसको किसी भी तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहले हम पिज़्ज़ा डो रेडी करेंगे, उसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले हमें हाफ़ ग्लास वार्म वाटर चाहिए। इसके अलावा हमें हाफ़ कप ऑयल चाहिए। 2 कप हमें इसमें ऑल पर्पज़ फ्लावर यानी कि मैदा चाहिए। उसके बाद हमें इसमें 1 स्पून शुगर चाहिए। आप इसमें कैस्टर शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमें चाहिए स्ट्रेनर, जिसमें हम मैदा को यानी कि ऑल पर्पज़ फ्लावर को स्ट्रेन करेंगे। उसके बाद हमें 1 पैकेट यीस्ट का चाहिए, 1 एग चाहिए। चलें जी, डो की प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। हाफ़ ग्लास हमने वार्म वाटर ले लेना है। इसमें हमने 1 पैकेट यीस्ट का ऐड कर देना है। I was chasing shadows, moving too fast. के बाद हमने इसमें 1 स्पून शुगर ऐड कर देनी है। आप चाहें तो इसमें ग्राइंडेड शुगर या फिर ग्रैनुअल्स वाली या फिर इसमें कैस्टर शुगर भी ऐड कर सकते हैं। चलिए जी, अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स करके 10 टू 15 मिनट के लिए एक साइड पे रख देंगे, ताकि हमारी जो यीस्ट है वो अच्छी तरह एक्टिव हो जाए। यीस्ट के एक्टिव होने का एक ही वे होता है कि ये अच्छी तरह इसमें बबल्स आना शुरू हो जाते हैं और ये एक्टिव होके अपने साइज़ में डबल हो जाती है जी। अब हम इसको 10 टू 15 मिनट के लिए एक साइड पे रख देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। Didn't see the way our love could हम इसकी डो रेडी करेंगे। उसके लिए हमें सबसे पहले 2 कप मैदा चाहिए। last. Now I'm stuck replaying what I put you through. स्ट्रेनर की मदद से हम इसको अच्छी तरह स्ट्रेन कर लेते हैं, ताकि इसमें एक्सेसिव जितने भी पार्टिकल्स हैं वो रिमूव हो जाएं और ये इजीली स्ट्रेन हो जाए। इसके बाद इसमें जो लेफ़्ट ओवर मटेरियल होगा उसको हमने डिस्कार्ड कर देना है। Every night I'm haunted by the thought of you. If you हम इसमें हाफ़ कप ऑयल ऐड करेंगे। इसमें आप ऑयल किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, लेकिन इस चीज़ का ध्यान रहे ऑयल की स्मेल जो है ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होनी चाहिए। need my love, call me and I'll step on through. And we got उसके बाद हम इसमें 1 एग ऐड करेंगे। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि एग रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। इसको रेफ्रिजरेटर वाला यूज़ नहीं करना, नहीं तो हमारी डो इजीली राइज़ नहीं होगी। talk all night long. If you want this love, then call me and I'll drive to you. And we get अब हम इस डो को हाथ पे ग्लव्स पहन के अच्छी तरह मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसको आटे की तरह गूँध लेंगे। चलिए जी, मैं इसको गूँध लूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। touch all night long. Just call me and I'll come through. Just call me and I'll come through. Just call me and I'll come through. चलें जी, डो को अच्छी तरह हमने आटे की तरह गूँध के रेडी कर दिया है। अब हम इसको ऑलिव ऑयल लगा के थोड़ी देर के लिए कवर करके रखेंगे। हम इसको 40 मिनट के लिए कवर करेंगे, ताकि ये डो साइज़ में डबल हो जाए, राइस हो जाए। अब हम चिकन मैरिनेशन रेडी कर लेते हैं। उसमें हमें जो जो इंग्रेडिएंट चाहिए, उसमें हमें चाहिए शिमला मिर्च, हमने इसको क्यूब शेप में कटिंग कर लेना है। उसके बाद हमें चाहिए टमाटोज़, हमने इसको जूलियन स्टाइल में कटिंग कर लेना है। इसके अंदर जो भी गूदा वगैरह होता है, आपने उसको स्पून के थ्रू रिमूव कर लेना है। उसके बाद हमने लेनी है 3 से 4 ग्रीन चिलीज़, हमने उसको भी कटिंग कर लेना है। नेक्स्ट हमें चाहिए लहसुन और अदरक, हमने उसको सौते करने के लिए यूज़ करना है, इस वजह से हम इसको फाइन चॉप कर लेंगे। उसके बाद हमें स्पाइसेस में चाहिए हल्दी, थोड़ा सा सूखा धनिया। नेक्स्ट हमें चाहिए चिली फ्लेक्स, चिकन तंदूरी मसाला। इसके अलावा हमें चाहिए चिकन टिक्का मसाला, चिकन तंदूरी मसाला। इसके बाद हमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट चाहिए, हम अपनी मर्ज़ी से सॉल्ट कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चलो जी, अब हम जिस बर्तन में पिज़्ज़ा को बेक करेंगे, उसको हमने पहले से 15 मिनट प्री हीट होने के लिए रख देना है। अगर आप इसको ओवन में बना रहे हैं तो आपने ओवन को भी पहले से प्री हीट कर लेना है। अब हम एक पैन में 1/4 कप ऑयल ऐड करेंगे। इसको हम लो फ्लेम पे गर्म होने के लिए रखेंगे। उसके बाद फाइन चॉप किया हुआ लहसुन अदरक हम इसमें ऐड करेंगे। स्पून की मदद से इसको मिक्स करेंगे और इसको लो फ्लेम पे अच्छी तरह सौते कर लेंगे। तब तक इसको सौते करेंगे जब तक इसका कलर लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love हम इसमें चिकन ऐड करेंगे।
चिकन क्यूब शेप में कटिंग कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे। इसको हम लो फ्लेम पे कुक होने के लिए रखेंगे। जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता हम इसको कुक करेंगे। couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. If you need my love, हमने इसमें जितने भी स्पाइसेस मेंशन किए हैं वो ऐड कर देंगे। if you want this love, लो फ्लेम पे कुक करने के बाद हम इसमें वाइट विनेगर ऐड कर देंगे। वाइट विनेगर हम इसमें 1 से 2 टेबलस्पून ऐड करेंगे। चलिए जी, जब तक चिकन कुक हो रहा है हम पिज़्ज़ा ट्रे रेडी कर देते हैं। सबसे पहले हमने पिज़्ज़ा ट्रे ले लेनी है। आप इसमें कोई सा भी साइज़ ले सकते हैं। उसके बाद हमने इसमें 2 से 3 स्पून ऑयल ऐड करके इसको ब्रश की मदद से अच्छी तरह फैला लेना है। चिकन हमारा कुक हो चुका है। अब हम इस पे जो सॉस अप्लाई करेंगे वो रेडी करते हैं। सबसे पहले हमने चिली गार्लिक सॉस ले लेनी है। अब हम इसमें 1 स्पून चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। दूसरी तरफ चिकन भी हमारा कुक होकर रेडी हो चुका है। इसमें से जितना भी ऑयल है उसको हम रिमूव कर लेंगे। चलें जी, अब हम पिज़्ज़ा असेंबलिंग की तरफ चलते हैं। पिज़्ज़ा ट्रे को हमने पहले से रेडी कर लिया है। दूसरी तरफ हमारी पिज़्ज़ा डो भी रेडी हो चुके हैं। हमने इसको एक पंच के थ्रू इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। उसके बाद हाथ पे ऑयल लगा के इसको एक पेड़े की फॉर्म में लेके आना है। अब हम पिज़्ज़ा डो को ट्रे पे अच्छी तरह फैला लेंगे। जी, मैं इसको सेट कर लूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। चलें जी, डो को अच्छी तरह सेट करने के बाद हमने इसके ऊपर फोर्क के थ्रू होल कर देने हैं। उसके बाद हम इसके ऊपर सॉस अप्लाई करेंगे। चलें जी, मैं इसके ऊपर सॉस अप्लाई कर लूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। चलें जी, सॉस अप्लाई हो चुकी है। अब हम इसको असेंबल करेंगे। इसमें जो जो चीज़ें ऐड करनी है उसमें हमने चिकन को भी कुक करके सेपरेट कर लिया है। उसके बाद हमने इसमें जो जो वेजिटेबल कटिंग करके ऐड करनी है उसको भी हमने सेपरेट कर लिया है। सबसे पहले हमने सॉस अप्लाई करने के बाद इसके ऊपर चेडर और मोज़रेला चीज़ ऐड कर देनी है। इसको अच्छी तरह पूरे पिज़्ज़े पे फैला लेना है। जितनी आपको चीज़ पसंद हो आप इसमें कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हमने चिकन के क्यूब लेके इसको अच्छी तरह पिज़्ज़े पे अप्लाई कर लेना है। चलिए जी, मैं इसमें ऐड कर दूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। हम इसमें जो जो वेजिटेबल ऐड करना चाहते हैं वो ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं बंद गोभी को जूलियन स्टाइल में कटिंग करके इसमें वो ऐड कर दूंगी। उसके बाद हम इसमें क्यूब शेप में कटिंग की हुई शिमला मिर्च ऐड करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हम इसमें टमाटोज को जूलियन स्टाइल में कटिंग करके वो भी ऐड कर देंगे।
वेजिटेबल ऐड करने के बाद हम इसमें चेडर और मोज़रेला चीज़ को कद्दूकस करके वो भी इसमें ऐड कर देंगे। आप इसमें अपनी मर्ज़ी से मोज़रेला या चेडर ऐड करना चाहें वो ऐड कर सकते हैं। पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी टू बेक है। अब हम इसमें लास्ट में चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर देंगे। I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night. चलो जी, अब हम पिज़्ज़ा को बेक कर लेते हैं। 40 to 45 मिनट के बेक करने के बाद पिज़्ज़ा बिल्कुल बन के रेडी है। ये है जी इसकी फाइनल लुक। And we can talk all night long. If you want this love, then call me and I'll drive to you. And we can touch all night long. Just call me and I'll come through. Just call me and I'll come through. Just call me and I'll come through. चलें जी, अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. If you need my love, if you want this love, if you need my loving, call me and I'll step on through. And we can talk all night long. If you want my loving, then call me and I'll drive to you. And we can talk all night long. Just call me and I'll come through. Just call me and I'll come जी तो व्यूवर्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अपकमिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलें जी, अल्लाह हाफिज़।